نحمده ونصلي على رسوله الكريم، أما بعد، فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. عزیز طلبہ اکرام، آج یہ ہمارا کلاس نمبر 17 ہے، اور انشاءاللہ اس کلاس میں ہم پڑھیں گے سبق نمبر 21 22 اور 23، یعنی اس کتاب کو آج انشاءاللہ مکمل کر لیں گے. جی، تو سبق نمبر 21 میں الدرس الحادیہ والعشرون میں سارے پرانی چیزیں ہیں، بس انہی کو دہرانا ہے. تو چلیں پہلے سبق نمبر 21 پڑھتے ہیں، پھر اس کے بعد انسٹرکشن کی طرف آتے ہیں. جی، تو سبق نمبر 21 میں ہے الدرس الحادی والعشرون، سبق نمبر 21 مدرستی. ٹھیک ہے، کیا ہے ہادی ہی مد... اچھا، یہ جو پچھلے ہم نے پڑھا ہے نا، بس یہ یوں سمجھ لے کہ بھائی اسی کا ریپیٹیشن ہے. ٹھیک ہے، وہی دہرانا ہے، اس میں کوئی نئی چیزیں نہیں ہیں. ہاد، اس لیے تھوڑا سا جلدی جلدی عبارت کو پڑھ لیں گے، اپنے مقصد کی طرف جاتے ہیں کہ وہ کنسیپٹ کلیئر کریں گے. ٹھیک ہے، ہاد ہی مدرستی، یہ میرا مدرسہ ہے. ہی قریبت من المسجد، یہ مسجد سے قریب ہے. ہی مدرسۃ کبیرۃ لہا ثلاثۃ ابواب، یہ بڑا مدرسہ ہے، اس کے تین دروازے ہیں. ابوابها مفتوحۃ الآن، اس کے دروازے کیا کھلے ہیں ابھی. فی المدرسۃ فصول کثیرۃ، مدرسے میں بہت سارے کلاسیں ہیں. ھذا فصلنا، یہ ہمارا کلاس ہے. وہو فصل واسع، یہ کشادہ کلاس روم ہے. فیہ نافذتان کبیرتان، اس میں دو بڑے روشن کھڑکیاں ہیں. وفیہ مکاتب وکراسی، ٹھیک ہے، اس میں میز اور کرسی ہیں. ٹھیک ہے، اب یہ دیکھیں، یہ ممنوع من الصرف، اس لیے یہاں تنوین نہیں آیا. وکراسی ممنوع من الصرف، اس لیے یہاں بھی کیا کوئی تنوین نہیں آیا. ٹھیک ہے، وفیہ سبورۃ کبیرۃ، اور اس میں بڑا بلیک بورڈ ہے یا وائٹ بورڈ ہے. ھذا مکتب المدرس وذلک کرسی، یہ استاد کا میز ہے اور وہ اس کی کرسی ہے. وتلك مكاتب الطلاب وكراسيهم، اور وہ طلباء کے ڈیسک اور کرسی ہیں. مکتب المدرس کبیر، استاد کا میز بڑا ہے. ومكاتب الطلاب صغیرۃ، اور طالب علموں کے ڈیسک کیا ہیں چھوٹے ہیں. فی فصلنا عشرۃ طلاب، ہمارے کلاس میں 10 طلبہ ہیں. وہم من بلاد مختلفۃ، اور مختلف ممالک سے ہیں. ھذا محمد وهو من اليابان، یہ محمد ہے جاپان سے. وھذا خالد وهو من الصین، اور یہ خالد ہے، اور وہ کہاں سے؟ چائنا سے ہے. وھذا احمد وهو من الهند، اور یہ احمد ہے، یہ کہاں سے ہے؟ یہ ہندوستان سے ہے. جی، اور وھذا ابراہیم وهو من الغانا، اور یہ ابراہیم ہے، یہ گھانا سے ہے. وھذا اسماعیل وهو من نائجیریا، اور یہ اسماعیل ہے نائجیریا سے. وھذا یوسف من وهو من انکلترا، اور یہ یوسف ہے انگلینڈ سے. وھذا بیرم وهو من ترکیہ، اور یہ بیرم ہے ترکی سے. وھذا عمار هو من ماليزيا، اور یہ عمار ہے اور وہ ملیشیا سے ہے. وھذا علی وهو من امریکہ، یہ علی ہے امریکہ سے ہے. وھذا ابو بکر وهو من بوسنیا، اور یہ ابو بکر بوسنیا سے ہے. ہم من بلاد مختلفۃ، یہ وہ مختلف ممالک سے ہیں. ولغاتهم مختلفۃ، اور ان کے زبانیں مختلف ہیں. والوانهم مختلفۃ، ان کے رنگ بھی مختلف ہیں. ولیکن دینهم واحد، لیکن ان کا دین ایک ہے. وربهم واحد، ان کا رب ایک ہے. ونبیهم واحد، اور ان کا نبی ایک ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم بھی ایک ہے. وقبلتهم واحدۃ، اور ان کا قبلہ بھی ایک ہے. ہم مسلمون، وہ مسلمان ہیں. والمسلمون اخوۃ، اور مسلمان بھائی ہیں. ھذا مدرسنا، یہ ہمارے استاد ہیں. اسمه الشیخ بلال، اس کا نام شیخ بلال ہے. وہ من سوریہ، اور یہ شام سے ہے. وہ رجل صالح، وہ نیک آدمی ہے. نحن نحبه کثیرا، ہم ان کو بہت پسند کرتے ہیں. جی، تمارین مشقیں کیا ہیں؟ عجب عن الاسئلۃ الاتیۃ، آنے والے سوالوں کا جواب دیں. اینا ھذہ المدرسۃ، یہ مدرسہ کہاں ہے؟ آپ جواب دیں اپنے حساب سے، کیا ہونا چاہیے جواب؟ جی، ہی
في الرياضي، ठीक है ये रियाद में है. كمابا لها لها ثلاثة أبواب، ठीक है तीन दरवाजे हैं. مغلقة أبوابها الآن أم مفتوحة أبوابها مغلقة الآن، ठीक है इसके दरवाजे खुले हैं. ठीक है नंबर चार क्या है, कम नाफिज़न फ़ी हादल फ़सल इस क्लास में कितने खिड़कियां हैं. जवाब क्या होगा, फ़ी हादल फ़सल आशरु नाफिज़ातिन इस क्लास में 10 खिड़कियां हैं. नंबर पाँच कम तालिबन फ़ी हादल फ़सल इस क्लास में कितने तलबा हैं, ठीक है लड़के तलबा हैं. जवाब क्या होगा, फ़ी हादल फ़सल आशरतु तुल्लाबिन, ठीक है इस क्लास में 10 लड़के हैं, 10 तालिब इल्म लड़के हैं. अकुल्लुहुम मिन बिलाद वाहिदिन, क्या वो सब एक मुल्क से हैं. जवाब क्या होगा, ला बल हम बादुहुम मिन अस्सीन व बादुहुम यलबान, नहीं बाज़ उनमें से चाइना से हैं, बाज़ जापान से हैं. नंबर सात पे आए, मिन अना अबू बकर, अबू बकर कहाँ से है, हुआ मिन अमेरिका, वो अमेरिका से है. नंबर आठ, मिन आइन अहमद, अहमद कहाँ से है, हुआ मिन अलियाबान, वो जापान से है. नंबर नौ, मिन आइन यूसुफ, यूसुफ कहाँ से है, हुआ मिन मिस्र, वो मिस्र से है. नंबर दस पे आए, मिन आइन मोहम्मद, मोहम्मद कहाँ से है, हुआ मिन पाकिस्तान, वो पाकिस्तान से है. नंबर ग्यारह पे आए, मन मुदर्रिसुहुम, उनका उस्ताद कौन है, मुदर्रिसुहुम शेख बिलाल, उनका उस्ताद क्या है, शेख बिलाल है. मिन आइन हुआ, वो कहाँ से है, हुआ मीन अल हिंदी, वो इंडिया से है. ठीक है जी आगे चलें, दा हादी अलामत अमाम अलजुमल सहीहा, ये टिक का निशान आप सही के सामने लगाएं. वह हादी अलामत अमाम अलजुमल जुमल गैर सहीहा, और ये क्रास का निशान गलत जो क्या नाम है जुमले के सामने लिखें. ठीक है जी पहला क्या है आप देख लें, हादी मदरसती करीब है, तुम मिनल मतारी, हमारा मदरसा एयरपोर्ट से नज़दीक, एयरपोर्ट से करीब है. ठीक है यहाँ हमने क्या पढ़ा था, सबक के हिसाब से देखें ना तो करीब तुम मिनल मस्जिद, ठीक है तो ये क्या होगा, गलत होगा सबक के हिसाब से. ग्रामेटिकली तो ठीक है लेकिन सबक के हिसाब से ये क्या है, गलत है. नंबर दो, लहा सबत सब सलासत अबवाबिन, ये ठीक है. अच्छा ठीक है हम जल्दी जल्दी पढ़ेंगे, इसमें कोई कमी कोताही हो ना आप ख़ुद पीछे सबक पढ़ लें, देख कर इसे क्या करें, इसे आप क्रॉस और या टिक का निशान लगाएं. ठीक है तो अबवाब हुआ मुगलकतुल आन, नहीं वो बंद नहीं है बल्कि खुले हैं. ये क्या है, ये भी गलत है. ठीक है बल्कि वो खुले हैं. मकातिबुत्तुल्लाबी कबीरतुन, तालिबे इल्मों के जो मेज़ हैं वो बड़े हैं, नहीं वो बड़े नहीं हैं वो छोटे हैं. बड़ा किसका, उस्ताद के, उस्ताद का मेज़ यहाँ है. नंबर पाँच में आए, मकतबुल मुदर्रिस कबीरुन, उस्ताद का मेज़ का है बड़ा है, ये भी ये ठीक है. सही है मैं बार बार ये दोहराऊंगा कि भाई ये ग्रामेटिकली तो ठीक है लेकिन सबक के हिसाब से हमें ये देखना है कि भाई सबक के हिसाब से ये ठीक है या नहीं. ठीक है नंबर छः पे आएँ, फ़ी फ़सलिना आशरतु तुल्लाबिन, हमारे क्लास में 10 लड़के हैं, ये भी गालिबन ठीक ही है. हमने क्या पढ़ा था जी, फ़ी फ़सलिना जी आशरतु तुल्लाबिन, ये भी ठीक है, ये भी ठीक है. नंबर दस पे, अम्मार मिन बोस्निया, ये ठीक है. बैरम मिन तुर्किया, ये भी ठीक है. यूसुफ मिन मलेशिया, यूसुफ कहाँ से था ये आप देख लें, नहीं अबू बकर, हाँ यूसुफ मिन मलेशिया, ये भी ठीक है. ठीक है यूसुफ मलेशिया से है. मुदर्रिसुना फिल इराक, नहीं वो बल्कि कहाँ से, शाम से है जी. नंबर तीन पे आएँ, उज़कुर अल-बिलाद अल-वारिदा फिल दर्स मिन आसिया व अफ्रीका व अरबा, ठीक है सबक के हिसाब से आप देख लें कौन से मुल ममालिक एशिया में आते हैं, वो इस नीचे यहाँ नीचे लिखना है, कौन से ममालिक अफ्रीका में आते हैं वो यहाँ लिखना है, कौन से ममालिक यूरोप में आते हैं वो इसके नीचे लिख लें, जैसे मलेशिया हो गया, ये कहाँ आ गया वगैरह एशिया के नीचे आते हैं, अफ्रीका मिस्र और नाइजीरिया वगैरह अफ्रीके के नीचे आएंगे, तुर्की वगैरह यूरोप के नीचे आएंगे. ठीक है जी जो कि नए कलमात हमने पढ़े इस सबक में वो क्या क्या है, अलमकतब हमने पढ़ा मेज़ को कहते हैं, इसकी जमा क्या है मकातिब, अल्लाउन रंग को कहते हैं, इसकी जमा क्या है अलवानुन, अलकुर्सी कुर्सी को कहते हैं, इसकी जमा क्या है करासी, अलकबलतु क़िबले को कहते हैं, ज़ालिका वो ठीक दूर की तरफ है, से दा का मतलब एक ज़ालिका होता है ना, ज़ालिका दूर के लिए इस्तेमाल होता है और हाज़ा करीब क्या के लिए इस्तेमाल होता है, जबकि एक बीच वाले जो दरमियाना किसी की तरफ इशारा करना हो वो उसके लिए हम ज़ा का इस्तेमाल करेंगे जी.
उसके बाद वलाकिन, ला वलाकिन का मतलब क्या है, लेकिन है। अच्छा जी, उसके बाद सबक नंबर 22 है, इसके उसका जो कंसेप्ट पढ़ लेंगे पहले। सबक नंबर 22 में हम पढ़ेंगे इंशाअल्लाहुलअज़ीज़ अलमम्नू मिन सर्फ, ठीक है। जैसे इसम तो असल में क्या होता है, तनवीन को कबूल करता है, जैसे मुहम्मदुन हो गया, ठीक है, गुलामुन, तालिबुन, तालिबतुन वगैरह। ये जो इसम एक्चुअली क्या होता है, वो तनवीन को कबूल करता है, आखिर में जो डबल तनवीन होता है उसको, जो डबल पेश होते हैं उसको तनवीन कहते हैं, ठीक है। तो या तन होगा या तुन होगा या तीन होगा, एक्चुअली तो कबूल करता है, लेकिन कुछ हालत में वो तनवीन को कबूल नहीं करता है, ठीक है। उसको क्या कहते हैं, उसको ममनू मिन सर्फ़ कहते हैं, ठीक है। अल ममनू मिन सर्फ़ यानी वो चीज़, वो तब्दीली को कबूल नहीं करता है, ठीक है। यानी ना तो ममनू मिन सर्फ़ तनवीन को कबूल करता है, और ना ही उसमें हम कसरा लगा सकते हैं, ज़ेर लगा सकते हैं, ठीक है। अब उसको हम कैटेगरी वाइज़ पढ़ेंगे, वो क्या क्या हैं जी। वो नाम, वो जो नाम जिसके जो, वो जो नाम है ना उसके, जैसे एक जो प्रॉपर नाम होते हैं ना, जैसे अंग्रेज़ी में प्रॉपर नाउन कहते हैं, जैसे जगह का नाम हो गया, किसी लड़की का नाम हो गया, ठीक है, ज़ैनब। लड़कियों के सारे नामों के साथ और जगहों के नाम जिसके आखिर में ता हो, वहाँ क्या होगा, हम तनवीन नहीं लगा सकते। जैसे जुद्दा है ना, अक्सर वैसे हम नॉर्मली इसको जद्दा कहते हैं, जुद्दा, जुद्दा भी सही है, जिद्दा भी सही है, जद्दा भी सही है, ठीक है। तो ये जुद्दा तुन नहीं कह सकते हम, और इस पर हम ज़ेर भी नहीं लगा सकते। मक्का तुन भी नहीं कह सकते, इस पर ज़ेर भी नहीं लगा सकते। आयशा तुन भी नहीं कह सकते, आयशा ती भी नहीं कह सकते। फ़ातिमा तुन भी नहीं कह सकते, फ़ातिमा ती भी नहीं कह सकते। मरियमो, ये भी लड़कियों के नाम है, इस पर तनवीन नहीं आएगा, ज़ेर भी नहीं आएगा। ज़ैनबू भी इसी तरह ही है, ठीक है। अब उसके बाद नंबर 2 पे आता है, वो मर्दों के नाम जिसके आखिर में गोल ता हो, उस पर हम क्या कर सकते हैं, तनवीन भी नहीं लगा सकते और ज़ेर भी नहीं आएगा। जैसे हमज़ा है, उसामा है, मुआविया, मुआविया है, तलहा है, ठीक है। आखिर में क्या है, गोलता है ना, इसके आखिर में हम क्या लगा सकते हैं, तनवीन नहीं लगा सकते और ज़ेर भी नहीं आ सकता, ठीक है। उसके बाद जो नाम है मर्दों के नाम जो ख़त्म होते हैं अलिफ़ और नून पर, ठीक है, जैसे उस्मानु, अफ़ानु, सुफियानु, मरवानु, नुमानु। अगर देखा जाए आखिर में ये अलिफ़ और नून पर ख़त्म होते हैं, ठीक है। यहाँ भी हम क्या क्या कर सकते हैं, इस पर भी तनवीन और ज़ेर नहीं ला सकते, ठीक है। अब उसके बाद वो सिफ़ात जो होते हैं ना, वो सिफ़ात जैसे जिनके आखिर में भी अलिफ़ और क्या है नून हो, उस पर भी हम क्या कर सकते हैं, तनवीन और ज़ेर नहीं ला सकते, ठीक है। वो क्या क्या है, कसलानु मतलब सुस्त, जवानु भूखा, आतशानु प्यासा, शाबानु क्या है ये महीने का नाम है, मलानु भरा हुआ, ठीक है। अब देखें ना, ये सिफ़ात हैं, ठीक है, सिफ़ात ये किसी के साथ आते हैं, मौसूफ़ के साथ लगता है ये। पहले वाले नाम थे, ये सिफ़ात थे, मतलब ख़ुलासा ये है कि भाई इनके आखिर में अलिफ़ और नून आ रहा है, तो इस पर हम क्या कर सकते हैं, तनवीन और क्या कर सकते हैं, तनवीन और ज़ेर नहीं लगा सकते हैं, ठीक है। और ये जो है ना, ये जो सिफ़ात हैं, ये फ़ालानु के वज़न पर भी हैं, ठीक है, अरबी में वज़न पे होते हैं, ठीक है। असल में जो होता है ना, फ़ालानु, अफ़ालु, फ़ाला, फ़ाला, फ़ालु वगैरह जो होते हैं ना, ये किसी के वज़न पे होता है। वज़न का मतलब है ना, एक्चुअल वर्ड जो होता है उसको वज़न कहते हैं, ठीक है। तो गोया कि ये सारे इस वज़न पर है, तो इसलिए भी हम क्या कर सकते हैं, इसके आखिर में तनवीन और ज़ेर नहीं लगा सकते। उसके बाद जो आता है वो इसम या सिफत जो अफ़ालु के वज़न पर हो, उस पर भी हम तनवीन या ज़ेर नहीं ला सकते। जैसे अहमरु, अहमदु हो गया, ये नाम है, अनवरु नाम है, अकबरु नाम है, असादु नाम है, और वो क्या है, सिफात क्या है, जैसे अहमरु हो गया, सुर्ख को कहते हैं, अबयदु सफ़ेद को कहते हैं, ठीक है। वो हम इंशाल्लाह किताब में इसके मज़ीद वजाहत कर देंगे। अब उसके बाद जो अलग सा उसके बाद जो कैटेगरी है, वो गैर अरबी जो नाम होते हैं, उन पर भी हम तनवीन और ज़ेर नहीं ला सकते। वो नाम चाहे किसी बंदे के हों, चाहे मुल्क का हो, चाहे इलाके का हो, उस पर हम क्या कर सकते हैं, तनवीन और ज़ेर नहीं ला सकते। जैसे विलियम अंग्रेज़ी है, एडवर्ड, एडवर्ड ये क्या है, अंग्रेज़ी है, लंदनु अंग्रेज़ी है, बारिसु अंग्रेज़ी, पेरिस, बागिस्तानु मुल्क का नाम है, बगदादु जगह का नाम है, ठीक है, इब्राहिमु
इस अगरचे ये नबियों के नाम हैं लेकिन हो सकता है ये कोई इब्रानी हो नसरानी हो, लेकिन क्या है इस पर तनवीन और क्या कर सकते हैं ज़ेर नहीं लगा सकते, जैसे याकूब यूसुफ वगैरह। उसके बाद जो मतलब जम व तकसीर के कुछ अफ़ाल हैं ना, कुछ वज़न हैं, जम व तकसीर के कुछ वज़न हैं उस पर भी अगर कोई जमा आ जाए उस पर भी क्या कर सकते हैं हम कोई तनवीन या ज़ेर नहीं ला सकते। अब वो अवज़ान क्या है, ठीक है, इस वो ये है, अगर कोई इसम इस वज़न पे आए अफ़ईला, अफ़ईलाओ के वज़न पे आए फ़ुआलाओ के वज़न पे आए मफ़ाइलु, मफ़ाइलु के वज़न पे आए या मफ़ाइलु के वज़न पे आए उस पर हम ना तो तनवीन लगा ना ला सकते और ना ही ज़ेर लगा सकते, ठीक है। जैसे अफ़ईलाओ को ले लें, अस्दिकाओ इसके वज़न पर है, देखें सेम इसी तरह ही है लेकिन अल्फाज मुख्तलिफ है। वज़न का मतलब ये है, अगर देखा जाए हरकत एक सेम ही है लेकिन थोड़ा सा माने में इख्तलाफ है, हरूफ मुख्तलिफ हैं बाकी हरकत एक जैसे हैं। अस्दिकाउ सदीक़ुन दोस्त की जमा, अग्निया गनियों की जमा, अक़विया कवियों की जमा है, ठीक है। फ़ुआला की वजह के वज़न में क्या क्या आते हैं, फ़ुकराउ गरीब फ़कीर की जमा, ज़ुमला ज़मील की जमा और वज़रा वज़ीरों की जमा, ठीक है। मफ़ाइलु के वज़न पे क्या क्या है, मसाजिद मस्जिदों की जमा, फ़नादिक़ फ़ुंदुक़ुन की जमा, मकातिब मकतबुन की जमा, ठीक है। मफ़ाइलु के वज़न पे क्या क्या आते हैं, मदीलु मंदीलु की जमा, मफ़ातीहु मफ्ताहुन की जमा, फ़नाजीन फ़िनजानुन की जमा, ठीक है। चलें अपने सबक की तरफ चलते हैं जी। अदर्स हुसैनी वाला अशरून सबक नंबर 22। अच्छा जी, अब हम ये सबक थोड़ा जल्दी पढ़ते जाएंगे, आप गौर करते जाएँ कि भाई गैर ममनू मिन सर्फ़ क्या क्या हैं, ठीक है जी। हामिदुन तबीबुन, हामिद डॉक्टर है, ज़ौजत हूँ मुदर्रिसतुन, उसकी अहलिया क्या है, इस्तानी है, इस्मुह आमिनतु उसके उसका नाम क्या है, आमिनतु है। यहाँ आमिनतु में तनवीन क्यों नहीं आया, गौर करें, जिस तरह कि हमने शुरू में पढ़ा कि औरतों के नाम में तनवीन नहीं आएगा। हामिदुन लहू अरबातु अबनाइन, हामिद उसके चार बेटे हैं, हम हमज़तु व उस्मानु व अहमदु इब्राहिमु, वो एक हमज़ा है, उस्मान है, अहमदु है, इब्राहिमु, ठीक है। ये इस पर तनवीन क्यों नहीं आया, इसमें आखिर में गोलता है, इसमें तनवीन क्यों नहीं आया, अलिफ नून है, इसमें तनवीन क्यों नहीं आया, अफ़ालू के वज़न पर है, इसमें तनवीन क्यों नहीं आया, ये गैर अरबी है, ठीक है। आगे चलें, अहमदु व हमज़तु तालिबानी, अहमद और हमज़ा तालिब इल्म है, अहमदुन अहमदु क्यों अफ़ालू के वज़न पर तनवीन नहीं आएगा, अहमदु तालिबुन मुज्तहिदुन, अहमद मेहनती तालिब इल्म है, व हमज़तु तालिबुन कसलान और हमज़ा सुस्त तालिब इल्म है। यहाँ क्या है, ये कसलान क्यों तनवीन क्यों नहीं आया, ये ममनू मिन सर्फ़ है, ठीक है जी। आगे चलें, क़ाला यूसुफ़, यूसुफ़ कहता है, अहम इंदी खमसतु अक़लामिन, मेरे पास चार पांच कलमें हैं, हादा क़लमुन अहमरु, ये सुर्ख पेन है, ये अफ़ालू के वज़न पर है, सिफत है, इसलिए यहाँ तनवीन नहीं आएगा, ठीक है। ये सुर्ख पेन है, वहादा क़लमुन अज़रक़ु, ये नीला पेन है, वहादा क़लमुन अख़दरु, ये सब्ज़ पेन है, वहादा क़लमुन अस्वदु, ये क्या है काला पेन है, वहादा क़लमुन अस्फ़रु, ये क्या है येलो पेन है जी। क़ालत पीला पेन है, क़ालत ज़ैनब ज़ैनबु, ठीक है, यहाँ तनवीन नहीं आएगा, ये ममनू मिन सर्फ़ है। इंदी मनादीलु कथीरतुन, मेरे पास बहुत सारे रुमाल है, मनादीलु ये मंदील की जमा है, ये मनादीलु मफ़ाइलु के वज़न पर है, ममनू मिन सर्फ़ है, ठीक है। हादा अबयदु, ये भी ममनू मिन सर्फ़ है, ये सफ़ेद है, वहादा असफ़रु, ये पीला है, वहादा अहमरु, ये सुर्ख है, वहादा अज़रक़ु, ये नीला है, वहादा अख़दरु, ये सब्ज़ है। قالت لها فاطمة, فاطمة उससे कहा, عندك منديل أسود, क्या तुम्हारे पास عندك منديل أسود, क्या तुम्हारे पास काला रुमाल है। قالت لا ما عندي منديل أسود, नहीं मेरे पास काला रुमाल नहीं है। قالت طلحة, طلحة ने पूछा, قالت طلحة ने कहा, तलहतु ममनू मिन सर्फ़ है, तनवीन नहीं आएगा। आइंदी मफ़ातीहु, ये मफ़ाइलु के वज़न पर है, तनवीन नहीं आएगा। आइंदी मफ़ातीहु कसीरतुन, मेरे पास बहुत सारे चाबियाँ हैं। हादा मिफ्ताहुल गुरफ़ती, ये कमरे की चाबी है। वहादा मिफ्ताहुल हकीबती, ये बैग की चाबी है। वहादा मिफ्ताहु सयात, ये गाड़ी की चाबी है। क़ाला सुफ़यानु, ये ममनू मिन सर्फ़ है, क्यों आखिर में अलिफ़ और नून आया है जी।
قال سفیان، سفیان نے کہا فی بلدنا مساجد، یہ مفاعل کے وزن پہ ہے، مدارس یہ مفاعل کے وزن پہ کثیرتن، ٹھیک ہے، فی بلدنا مساجد و مدارس کثیرتن، ہمارے ملک میں مسجد اور مدرسے بہت، اور کیا ہے، مدرسے یا اسکول بہت سارے ہیں، و فنادق قلیلتن، اور ہوٹلیں کم ہیں، ٹھیک ہے، وہ فنادق مفاعل کے وزن پر ہے، یہ بھی ممنوع من الصرف ہے، تنوین نہیں آئے گا یہاں. اہؤلاء اطباء، کیا وہ ڈاکٹر ہیں؟ لا ہم مدرسون، نہیں وہ استاد ہیں، وہم علماء کبار، ٹھیک ہے، یہ فعلاء کے وزن پر ہے، یہاں تنوین نہیں آئے گا، ٹھیک ہے، ممنوع من الصرف ہے، وہ بڑے علماء ہیں. جی ممنوع من الصرف کیا ہے، اس کی وضاحت یہاں بھی کر رہا ہے. الممنوع الانواع الاتیۃ من الاسماء ممنوعۃ من الصرف، آنے والے جو اسماء ہیں یہ ممنوع من الصرف ہیں، ٹھیک ہے. جی زینب جس طرح ہم نے پڑھ لیا، یہ اسماء ہیں لڑکیوں کے نام، صحیح ہے، کچھ اسماء ایسے ہوتے ہیں جس میں کیا نام ہے تنوین نہیں ہے، اگر جس میں سے کیا ہے لڑکیوں کے سارے نام چاہے اس میں تا ہو یا نہ ہو، جیسے زینب و مریم و فاطمہ تو عائشہ تو، ٹھیک ہے، اور اس طرح جگہوں کے نام جیسے مکہ تو جدہ تو، ٹھیک ہے، اس میں بھی کیا تنوین اور ہم کثرہ نہیں آئے گا. اس کے بعد دیکھ لیں نمبر دو پہ کیا ہے، وہ لڑکوں کے نام جس کے آخر میں گولتا ہو اس پر ہم تنوین نہیں لا سکتے، جیسے حمزہ تو، اسامہ تو، معاویہ تو، طلحہ تو، ٹھیک ہے. اس کے بعد ہے وہ نام جس کے آخر میں الف اور نون ہو، جیسے عثمان و عفان و سفیان و مروان و نعمان و، اس میں بھی کیا ہے، اور اس میں بھی الف و نون کیا آئے گا، وہاں ہم تنوین نہیں لا سکتے. اور وہ اسماء وہ صفت، ٹھیک ہے، جو فعلانو کے وزن پر ہو اس پر ہم کیا کر سکتے ہیں، تنوین اور کسرہ نہیں لا سکتے ہیں، جیسے کیا ہے، کسلانو، جوعانو، آتشانو، شعبانو، ملعانو، ٹھیک ہے. اب اس کے بعد آتا ہے وہ اسم جو افعلو کے وزن پر ہو، جیسے احمد، انور، اکبر، احسن، اس پر تنوین نہیں لا سکتے، ٹھیک ہے. اب جیسے ہم بول رہے ہیں نا کہ بھائی تنوین اور زیر نہیں لا سکتے، اب تنوین کی تو مثالیں یہاں موجود ہیں، زیر کی مثالیں یہاں اس لیے موجود نہیں ہیں نا کہ اس کے بعد میں جو سبق آئے گا وہاں ہم زیر کس طرح نہیں آئے گا اس کے بارے میں ہم پڑھیں گے، ٹھیک ہے. چلو اب فی الحال اسی پر فوکس رکھیں کہ بھائی تنوین نہیں آئے گا، ٹھیک ہے. اچھا جی وہ اسماء ہو گئے نا جس پہ تنوین نہیں آ سکتے، اس کے بعد وہ صفات اس پر ہم تنوین نہیں لا سکتے، وہ کیا ہے، ابیادو صفت ہے نا، اب یہ سرخ ہونا، کالا ہونا، یہ صفت ہے، تو گیا کہ اس میں بھی کیا ہے، تنوین نہیں آ سکتا. ابیادو، اسودو، احمرو، اصفرو، اخضرو، ازرقو، یہ رنگ ہے. جی اس کے بعد وہ غیر عربی اسماء، اس پر بھی ہم کیا ہو سکتے ہیں، کیا نام ہے، تنوین نہیں لا سکتے، جیسے ولیم انگریزی ہے، ادواردو انگریزی ہے، لندن انگریزی ہے، باریسو پیرس انگریزی ہے، باگستانو ملک کا نام ہے، بغدادو جگہ کا نام ہے، ابراہیمو یہ کیا ہے، یہ بھی غیر عربی ہے، اسماعیلو، اسحاق، یعقوب، یونسو اور یوسف، تقریباً تمام انبیاء کرام کے نام جو ہوتے ہیں وہ غیر عربی ہیں، ٹھیک ہے. ظاہر ہے جو وہ عبرانی تھے یا نصرانی تھے تو اس میں کیا تنوین نہیں آ سکتے سوائے چند کے، وہ ہم پڑھیں گے. جی نمبر چھ کیا ہے، وہ جمع مکسور، مطلب جس کے جو جمع مکسور جو اس وزن پہ آئے وہ کیا ہوگا، اس پر بھی ہم تنوین نہیں لا سکتے، جیسے اغنیاؤ، یہ کیا افعیلاؤ کے وزن پر ہے، ٹھیک ہے، افعیلاؤ کے وزن پہ جو آئے گا اس پر ہم کیا کر سکتے ہیں، تنوین نہیں لا سکتے، جیسے اغنیاؤ، غنی کی جمع اصدقاؤ، صدیق دوست کی جمع اقویاؤ، قوی کی جمع اطباؤ، طبیب ان کی جمع. نمبر دو، فعلاؤ کے وزن پہ جو آئے گا اس پر ہم کیا کر سکتے، تنوین نہیں لا سکتے، جیسے فقراؤ، فقیر کی جمع وزراء، وزیر کی جمع زملاء، زمیل کی جمع علماء، عالم کی جمع، ٹھیک ہے. وہ جمع تکثیر جو مفاعل کے وزن پر ہو اس پر ہم تنوین نہیں لا سکتے، جیسے مساجد و مسجدوں کی جمع، مدارس و مدرستوں کی جمع، اور فنادق و فندق کی جمع، مکاتب و مکتب کی جمع، دقائق و دقیق کی جمع، ٹھیک ہے، دقائق ہمارے سیکنڈ کو کہتے ہیں. جی نمبر چار پہ آئیں، وہ جمع تکثیر جو مفاعیل کے وزن پر ہو اس پر بھی ہم تنوین نہیں لا سکتے، جیسے منادیل، مندیل کی جمع مفاتیح، مفتاح کی جمع فناجین، و فنجان کی جمع فنجان، کپ کو کہتے ہیں، کراسی و کرسی ان کی جمع، ٹھیک ہے. جی تمارین مشقیں کے مشق کی طرف آتے ہیں، اقرأ الکلمات الآتیۃ واکتبها مع ضبط اواخرها، ٹھیک ہے، ان کلمات کو پڑھنا ہے
और आपको पहचानना है कि भाई इनमें से ममनू मिन सर्फ कौन कौन से हैं, ठीक है। ये पहचानना है कि भाई कहाँ हम तनवीन ला सकते हैं, कहाँ नहीं ला सकते। जी, ये मुहम्मदुन होगा, खालिदुन होगा, मरियमु होगा, फातिमतु होगा। क्यों? ये इसकी वजाहत हमने शुरू में कर दी, इसलिए जल्दी जल्दी पढ़ते हैं। जी, आप पहचान खुद करें, पहले वीडियो को पॉज करें, खुद पहचानने की कोशिश करें। अगर पहचान समझ में ना आए तो वीडियो को दोबारा स्टार्ट से पढ़ें, ठीक है। अलामात को अच्छी तरह समझें, फिर दोबारा कोशिश करें खुद से हल करने की, ठीक है। अभी हम जस्ट टाइम को बचाते हुए जल्दी जल्दी पढ़ते हैं। जी, हमज़तु मसाजिदु कुतुबुन अकलामुन मनादीलु बुयूतुन जुमलाउ लंदनु सुफियानु हामिदुन अहमदु इब्राहिमु मक्कतु ज़ैनबु अस्दिकाउ मुदर्रिसातुन महमूदुन बगदादु जमीलुन, ठीक है। कबीरुन अकबरु मुजतहिदुन طويلٌ كسلان طلاب فقراء علي باكستان عمار سيارات أحمر إسماعيل باريس باب قلم مدارس جدة مفاتيح مدرسة ملآن مكاتب قريب أسامة جي जो नए कलिमात हमने इस सबक में पढ़ा वो क्या क्या हैं? अलकलिमातुल जदीदतु अलफिनजान कप को कहते हैं, इसकी जमा क्या है? फ़नाजीनु। अलमदरसतु मदरसा को कहते हैं, इसकी जमा क्या है? मदारिस, ठीक है। मदरसा वैसे एक तो जो एशिया में होता है मदरसा, जहाँ तालीमी दीनी तालीम पढ़ाई जाती है उसको मदरसा कहते हैं, लेकिन इसका लफ्ज़ी माना स्कूल के लिए भी इस्तेमाल हो सकता है, ठीक है, होता है। जी, अलमस्जिदु मस्जिद, इसकी जमा क्या है? मसाजिदु। अलदकीका तो ये सेकंड को कहते हैं, इसकी जमा क्या है? दकाइकु, ठीक है। काला, उसने, उस एक मर्द ने कहा, कालत वो उस एक लड़की ने कहा, ठीक है। अलमिंदीलु रुमाल को कहते हैं, जमा मनादीलु। अलमिफ्ताहु चाबी को कहते हैं, जमा मफातीहु। अबयदु सफ़ेद, अहमरु सुरुख, अखदरु सबज, अस्वदु काला, अजरकु नीला, असफ़रु पीला। जी, उसके बाद हम पढ़ेंगे अद्दरसु सैलिसु वल अशरून, सबक नंबर 23, ठीक है। सबक नंबर 23 में हम क्या पढ़ेंगे? अब ममनू मिन सर्फ के बारे में तो पढ़ लिया सबक नंबर 22 में। अब ये है कि भाई जिस तरह हमने बार बार पिछले जिक्र किया कि भाई ममनू मिन सर्फ उसे कहते हैं जो तनवीन और ज़ेर को कबूल ना करे, ठीक है। वैसे असमा तो तनवीन को ज़ेर को कबूल करते हैं, लेकिन कुछ असमा ऐसे होते हैं जो ना तो तनवीन को कबूल करते हैं और ना ही ज़ेर को, ठीक है। तनवीन की बात हमने कर दी सबक नंबर 22 में। अब यहाँ पढ़ते हैं कि भाई सबक नंबर क्या नाम है, इसम जो होता है वो ज़ेर को किस तरह कबूल नहीं करते। ममनू मिन सर्फ जो असमा होते हैं वो ज़ेर को किस तरह कबूल नहीं करते हैं, ठीक है। वो अभी यहाँ पढ़ते हैं। जैसे अब यहाँ मिसाल देख लें, किताब मरयमा। अब देखें ना यहाँ क्या है, एक्चुअली ये किताब मुदाफ है और मरिया मुदाफ़ुन इलैह। हमने पढ़ा था कि भाई मजरूर होगा, मुदाफ़ुन इलैह मजरूर होगा, हमने पिछले सबक में पढ़ा था। तो होना तो यही चाहिए कि ये मरयमीन होना होगा, मरयमीन होना चाहिए, किताब मरयमीन होना चाहिए, ठीक है। चूँकि ये ममनू में सर्फ है और ममनू में सर्फ क्यों है इसकी वजाहत तो कर दी है, ठीक है। ये बात तो बस उसको छोड़ दें, बस इतना ये समझें कि भाई ये ममनू मिन सर्फ़ है, ठीक है। और हाँ, अब ममनू मिन सर्फ़ है, अब हम इसको क्या करेंगे मुजाफ़ की हालत में, मुजाफ़ुन इलैह की हालत में, ठीक है। तो होना तो ये चाहिए कि भाई यहाँ दो ज़ेर आना चाहिए, एटलीस्ट कम से कम एक ज़ेर तो आना चाहिए, ठीक है। तो चाहिए ये होना चाहिए, लेकिन चूँकि ये ममनू मिन सर्फ़ है अब ये ज़ेर को कबूल नहीं करता, ठीक है। अब अगर इसको किताब उनको हटा लें तो क्या बचेगा? मरयमुन होगा। उस असल में क्या है? मरयमु है, मरयमु, ठीक है। अब मुजाह बना लिया ना, तो एटलीस्ट इतना कर सकते हैं हम कि मरयमु की जगह क्या लगाएंगे, सिर्फ ऊपर ज़बर लगा सकते हैं, ठीक है। एक्चुअली क्या था इसम, ये ममनू मिन सर्फ मरयमु था, मुदाफ होने की वजह से ये क्या होगा? मरयमा होगा, ठीक है। कम अज़ कम इतना पहचान सकेगा अगर पढ़ने वाला कि भाई ये ममनू मिन सर्फ है इसलिए यहाँ ज़ेर नहीं आया, ठीक है। और उसकी हालत जो थी पेश से ज़बर बनेगा और ज़ेर कभी भी नहीं बनेगा ममनू मिन सर्फ, ठीक है। ये एक
मुजाफ की हालत में ये हो गई। ठीक है, अब पढ़ते हैं मजरूर होने की हालत में। ठीक है, अब यहाँ देखें जैसे अना फ़ी बैती अहमदिन, असल में ये होना चाहिए था अहमदिन, भाई मैं अहमद के घर में हूँ। तो ये क्या है, सिफत है, और ये पिछला वाला क्या है, मौसूफ है। सिफत मौसूफ में मुताबकत होनी चाहिए, जिस तरह हमने पिछले पढ़ा था। ठीक है, अब ये देखें, ये चूँकि ममनू मिन सर्फ़ है, अब यहाँ यहाँ भी वही हालत होगा ऊपर वाला। ये एक्चुअली क्या था, अहमदू था ना, अहमदू, अब ये इसकी सिफत है, तो यहाँ आना चाहिए था कि भाई दो ज़ेर आना चाहिए था, कम अज़ कम एटलीस्ट एक तो एक ज़ेर तो आना चाहिए था। ठीक है, चूँकि ये ममनू मिन सर्फ़ है, यहाँ हम ना डबल ज़ेर लगा सकते हैं ना सिंगल ज़ेर ला सकते हैं, बस इतना कर सकते हैं, बस पेश को क्या ज़बर में तब्दील कर सकते हैं, ऐसा पढ़ सकते हैं अना फ़ी बाई तीन अहमदा। ठीक है, अब उसके बाद अब हरफ जर लगाएं। ठीक है, अगर हरफ जर लगा लिया, जैसे इस्माईलु है ना, इस्माईलु ममनू मिन सर्फ़, अब इसके से पहले अगर हम हरफ जर लगाएंगे कि बस सिर्फ इतना कर सकते हैं, वो पेश को ज़बर से तब्दील कर सकते हैं। ठीक है, लेकिन और उसमें कोई चेंजेस बिल्कुल नहीं आएगा। जैसे अना मा इस्माईला, मैं इस्माईल के साथ हूँ। ठीक है, मुझे उम्मीद है ये आपको समझ में आई होगी, चूँकि मुजाफले में भी क्या होता है, मजरूर होता है ना, मुजाफ मरफू होता है, मुजाफले मजरूर होता है, लेकिन ममनू में सर्फ मजरूर नहीं होगा यहाँ भी। ठीक है, अब मौसूस सिफत में भी मुताबिकत होती है। ठीक है, लेकिन यहाँ वही सेम के सेम वही रहेगा, सिर्फ यह है कि पेश ज़बर बनेगा। हरफ जर में इतनी तब्दीली ला सकते हैं कि भाई पेश को ज़बर कर सकते हैं, और इसमें कोई तब्दीली नहीं ला सकते। ठीक है, तो चलते हैं अपने सबक की तरफ, आखिरी सबक की तरफ। जी, अदरस सैलिस वशरून, सबक नंबर 23। अलमदरस, मन अंत या अखी, आप कौन हो मेरे भाई। जवाब, अहमद जवाब दे रहा है, अना तालिबुन जदीद, मैं नया तालिब इल्म हूँ। अलमदरस, मुदरस जवाब दे रहा है, मस्मुक, आपका नाम क्या है। अहमद, इस्मी अहमदू, मेरा नाम अहमद है। ठीक है, ये क्या है, अहमदू गैर ममनू मिन सर्फ़ है। अलमुदर्रिस, मिन अना अंत, आप कहाँ से हो। अहमद, अना मिन बागिस्तान, मैं बागिस्तान ना। ठीक है, यहाँ देख लें, यहाँ मिन की वजह से होना तो यही चाहिए, यहाँ ज़ेर डबल ज़ेर आना चाहिए था, या एटलीस्ट कम अज़ कम एक ज़ेर आना चाहिए था, लेकिन चूँकि ये ममनू मिन सर्फ़ है, बस हम सिर्फ इतना कर सकते हैं कि भाई ये बागिस्तान नु था इसके दाखिल होने से पहले, लेकिन इसके दाखिल होने से बस इतना कर सकते हैं, बागिस्तान ना कह सकते हैं। ठीक है, मैं बागिस्तान से हूँ। अलमुदर्रिस, आइंदी सबातु दफ़ातिरा, मेरे पास क्या है, सात नोटबुक हैं। ठीक है, दफ़ातिरा ये ममनू मिन सर्फ़ है, ये मुज़ाफ़ुन इलैह है, मजरूर नहीं होगा, ये ज़बर रहेगा। लिमन हया, ये किसके हैं। ठीक है, यह क्यों, क्योंकि ये जमो क्या है, गैर आक़िल है, इसलिए मुफरत मुअन्नस के का की वो है, क्या नाम है, मुफरत मुअन्नस की उसके साथ रवैया अख्तियार करेंगे। जी अब्बास, हाथी या उस्ताद, मुझे दें ओ उस्ताद, हाद अली, ये मेरी है, वहाद अली मुहम्मदिन, ये मुहम्मद की है, वहाद अली हामिदिन, ये हामिद की है, वहाद अली इब्राहिम, अब देखें ली मुहम्मदिन ली हामिदिन, लेकिन यहाँ इब्राहिम मा है। ठीक है, क्यों, ममनू मिन सर्फ़ है, ली उस्मान ममनू मिन सर्फ़ है, ली यूसुफ ममनू मिन सर्फ़ है, ली तलहा ये भी ममनू मिन सर्फ़ है। ठीक है जी, वहाद अली इब्राहिम और इब्राहिम का है, वहाद अली उस्मान है, उस्मान का है, वहाद अली यूसुफ और यूसुफ का है, वहाद अली तलहा और ये तलहा का है। المدرس هذا كتابك يا محمد اي ابكا كتاب ابو محمد ठीक है अब या जो है ना ये या निदा है अब इसके बाद जो इसम आएगा ना जहां तनवीन आ भी सकता हो ना वहां सिर्फ हम एक पेश लगा सकते हैं ठीक है यहां तनवीन या मुहम्मदुन नहीं कह सकते या मुहम्मदु कहेंगे हम ठीक है चाहे ममनू सर्व हो या ना हो जी मोहम्मद ला हादा किताब हमज़ा नहीं ये हमज़ा की किताब है अब देखें गौर करते जाएं ये मुजाफुलई है ठीक है इसलिए सिर्फ हमें यहाँ ज़बर लाया है अलमुदर्रिस आइना अली या इख़वान अली कहाँ है ओ भाइयों अहमद हामिद जवाब दे रहा इला रियाद और रियाद चला गया अलमुदर्रिस व आइना याकूब और याकूब कहाँ है रहबा इला मक्का था वो मक्का चला गया अलमुदर्रिस आइना इसहाक़ इसहाक़ कहाँ है मोहम्मद खरजा वो चला गया अलमुदर्रिस मता खरजा वो कब चला गया मोहम्मद खरजा कबल खमस दक़ाइक़ा वो पाँच मिनट पहले चला गया ठीक है दक़ाइक़ा सेकंड को नहीं बल्कि मिनट को के लिए इस्तेमाल होता है ठीक है जी तमारीन मशक़े क्या हैं तमिल अम्फिलात आने वाली मिसालों पर गौर करें अब गौर करते जाएँ
ये ممنوع من الصرف نہیں ہے، یہ والا ممنوع من الصرف. اب فرق دیکھیں آپ، محمدن ہے نا، ایکچولی ہم نے حرف جر لگا لیا، یہ محمدن بن گیا، حرف جر محمدن، حرف جر محمدن، اور مضاف کیا ہوگا؟ محمدن ہوگا، ٹھیک ہے. اب دیکھیں یہ کیا ہے، ممنوع من الصرف، حرف جر لگائیں گے زینب بن گیا، حرف جر لگا لیا زینب بن گیا، حرف جر لگا لیا زینب بن گیا، مضاف بنا لیا، تب بھی کیا بنے گا؟ زینب ہی بنے گا. جی اقرا وقت پڑھیں اور لکھیں الممنوع من الصرف، ٹھیک ہے جی. اب سب سے پہلے تو آپ ان کو سمجھیں، پڑھیں، اور اس کے بعد اپنے کاپیوں میں لکھ لیں. نمبر ایک، هذا الكتاب لمحمد وذلك لزينب، فرق خود پہچانتے جائیں، یہ کتاب محمد کا ہے اور وہ زینب کا ہے. نمبر دو، ذهب خالد الى احمد، خالد احمد کی طرف چلا گیا. نمبر تین، ذهب ابی الى مکہ وذهب عمی الى جدہ، میرے ابو مکہ چلا گیا اور میرا چچا جدہ چلا گیا، جدہ چلا گیا، ٹھیک ہے. نمبر تین پہ آئیں، چار پہ آئیں، اخت مروان مریدتن، ٹھیک ہے، مروان کی بہن مریض ہے. نمبر پانچ، اینا زوج خدیجہ، تھا خدیجہ کی، خدیجہ کا شوہر کہاں ہے؟ ہوا فی لندن، وہ لندن میں ہے. نمبر چھ، سیارت حامد جدیدت و سیارت ابرا و سیارت حامد، ٹھیک ہے، سیارت حامد جدیدت و سیارت ابراہیم قدیمت، حامد کی گاڑی نئی ہے اور ابراہیم کی گاڑی کیا ہے؟ پرانی ہے. نمبر سات، بیت خالد کبیر و بیت اسامت صغیر، خالد کی، خالد کا گھر بڑا ہے اور اسامہ کا گھر کیا ہے؟ چھوٹا ہے. جی نمبر آٹھ پہ آئیں، اینا ذهب ابوک یا لیلا، آپ کا گھر، آپ کے ابو کہاں ہے؟ او لیلا ذهب الى بغداد، ٹھیک ہے، وہ بغداد چلا گیا. فی استنبول مساء، فی استنبول جی مساجد کیا ہے؟ اچھا مساجد، ٹھیک ہے، یہ مضاف ہے اور یہ مضاف الیہ ہے. جی فی استنبول مساجد کثیرۃ، استنبول میں بڑے بہت سارے مسجدیں ہیں. نمبر دس، عندی خمسۃ مفاتیح، میرے پاس پانچ چابیاں ہیں. نمبر گیارہ، الکعبۃ فی مکہ، کعبہ مکہ میں ہے. نمبر بارہ، فی هذا الشارع ثلاثۃ مساجد، اس روڈ میں تین مسجدیں ہیں. نمبر تیرہ، هذا الطبیب اسمه ویلیام، اس کا، اس، یہ طبیب، اس کا نام ویلیم ہے. وہ ہوا من لندن، وہ لندن سے ہے، وہ لندن سے ہے. وذلك اسمه لويس، اس کا نام، اور وہ، اس کا نام لویس ہے، لیویس ہے. وہ ہوا من باریس، اور وہ پیرس سے ہے. نمبر چودہ، سیارتی لون و اخضر، ٹھیک ہے، میری گاڑی، اس کا رنگ کیا ہے؟ جی سبز ہے. نمبر پندرہ، عندي قلم قلم احمر، میرے پاس سرخ پین ہے. نمبر سولہ، البيت الابيض في واشنطن، ٹھیک ہے، وائٹ ہاؤس واشنگٹن میں ہے، ٹھیک ہے. نمبر سترہ، ذهب احمد الى محمد، احمد کی طرف چلا گیا. نمبر اٹھارہ، ذهب محمد الى احمد، احمد کی طرف چلا گیا. نمبر انیس پہ آئیں، امن مکہ انت، کیا آپ مکہ سے ہو؟ لا انا من الطائف، میں طائف سے ہوں. نمبر بیس، اخت فاطمہ طالبۃ، فاطمہ کی بہن طالبہ ہے. جی نمبر تین پہ آئیں، اقرأ الکلمات الآتیۃ واکتبها مع ضبط آخرها، ٹھیک ہے، یہ ان کلمات کو پڑھیں اور آخر میں، آخر کے اعراب کو لگائیں اپنے کتاب میں، ٹھیک ہے، آخری جو اعراب ہے ان کو لگا لیں. جیسے کیا ہوگا؟ آمینہ تو ہوگا، من آمینہ تا ہوگا، لی احمد احمد، عثمان من باگستان باگستان، لی خدیجت لندن، الى بغداد استنبول، مکہ فی مکہ جدت، ٹھیک ہے جی. مساجد فی مدارس یعقوب لإسحاق معاوية من معاوية لعائشة عائشة محمد خالد من عباس نعمان حامد، ٹھیک ہے جی. نمبر چار پہ آئیں، اکتب العدد من ثلاثة الى عشر واجعل كل من الكلمات الآتية معدودا لها، ٹھیک ہے، یہ جو دیے گئے ہیں، ان، یہ جو معدود ہے نا،
एज के सामने आप आदद लगाना है। आदद हमने पिछले सबक में पढ़ा है, वो क्या कहें, जैसे मिसाल दिया हुआ है, अरबातु फनादिका, चार होटल हैं, सलासतु मसाजिदा, तीन मस्जिदें, ठीक है। तो ये क्या होगा, सलासतु मसाजिदा, तीन। अब गै ममनू मिन सर्फ को जहन में बैठाकर पढ़ते जाएँ। सलासतु मसाजिदा, तीन मस्जिदें, अरबातु फनादिका, चार होटल हैं, ठीक है। खमसतु क्या है, मनादीला, ठीक है। पांच क्या, रुमाल, और सित्ततु मफातीहा, छः चाबियां, और सबातु अस्दिका, ठीक है। और सात दोस्त, और समानियतु जुमला, आठ क्या है, क्लासमेट, और तिसातु करासिया, नौ कुर्सियां। अच्छा मदरसा तो है, तो आशरतु मदारिसा, दस मदरसे हैं, ठीक है। और सलासु दकाइका, ठीक है, तीन मिनट जी। तो भाइयों और बहनों, ये था हमारा आखिरी सबक। तो अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह तबारक व तआला के करम से, खुसूसी फ़ज़ल से हमने मदीना बुक वन हमने ख़त्म किया है। तो साथ साथ हमारा इंग्लिश कोर्स भी ख़त्म हुआ है, और अल्लाह ताला से यही उम्मीद है, अल्लाह ताला हमारी इस काविश को कबूल फरमाए और इंशाल्लाह और हमें तौफीक दे मदीना बुक टू का इसी तरह सीरीज़ बनाने की। तो मिलते हैं अगले किताब में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।